जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ये है एक वोल्टास कंपनी का इंडोर यूनिट। और इसमें प्रॉब्लम यही है, अभी आप देख पा रहे होंगे, ये जैसे कंप्रेसर ऑन होता है वैसे ही ट्रिप मार जाएगा। अभी हम आपको दिखाएंगे आगे कैसे ट्रिप होता है। देखिए, जैसे आप बताएं आपको कि देखिए यहाँ पे बंद हो गया, ऑफ हो गया, ट्रिप मर गया। देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक देखिए अपने आप ऑफ हो गया। जैसे कि मैंने बताया आपको कि जैसे एसी ऑन हो रहा है, कंप्रेसर जैसे ऑन हो रहा है, ये ट्रिप हो जा रहा है। हमने इसका कंप्रेसर अभी खोला हो, और खोलने के बाद मैंने चेक किया। चेक करने के बाद मैंने इसका नया इंस्टॉल किया कैपेसिटर, और लगाने के बाद अभी ये फ़िलहाल एसी जो है ऑन हो गया है, कूलिंग होना स्टार्ट हो गया।